मैम। ओके बच्चे, सी स्टूडेंट्स, यस प्रीत, नाउ यू कैन स्टार्ट। ओके मैम। देशभक्तों के बलिदान से स्वतंत्र हुए हैं हम। कोई पूछे कौन हो तो गर्व से कहेंगे भारतीय हैं हम। हैप्पीएस्ट रिपब्लिक डे टू डॉक्टर अदित गुप्ता, डायरेक्टर एंड प्रिंसिपल, मायो कॉलेज ऑफ एजुकेशन। जॉइंट डायरेक्टर मिसेस रूपा गुप्ता, एचओडीज ऑफ पीजी एंड यूजी डिपार्टमेंट्स, आईक्यूएसी टीम, जजेस, एफिशिएंट फैकल्टी मेंबर्स, एंथुजियास्टिक पार्टिसिपेंट्स एंड स्टूडेंट्स कनेक्टेड वर्चुअली। टुडे ऑल ऑफ अस हैव गैदर्ड हियर फॉर द वर्चुअल इंटर डिपार्टमेंटल पैट्रियोटिक पोएट्री रेसिटेशन कॉम्पिटिशन। अ वेरी वार्म गुड आफ्टरनून टू एवरीवन। आई एम प्रीत उप्पल, योर होस्ट फॉर द इवनिंग। To begin with, I would like to invite Shivali for welcoming you all. Reason in mind, faith in our heart, memories in our souls. Good afternoon, one and all present here. I, Shivali Sharma, from MED department, on behalf of Meyer College of Education, gives me an immense pleasure to start this occasion of Republic Day by heartily welcoming everyone. First of all, I would like to welcome the man who does not need any introduction and is known among all of us for his immense wisdom and his knowledge, our Honorable Director and Principal of Meyer College of Education, Dr. Adit Gupta. He is very bold and brave man with great ideology, determinism, and vision. Strong leadership is the foundation of institution, and without you, sir, that would not be possible. I welcome you, sir. I also welcome Mrs. Rupa Gupta, Joint Director, Meyer College of Education, for being with us. She is a true example of good mentor and a good human being. She is someone who is being followed every moment. She is the imprint of great intellectuals. Now, I welcome Dr. Moolraj Sharma, HOD PG department, and Dr. Ronika Sharma, HOD UG department, for being with us. They are of the position aura from which the students seek inspiration in their life. They both work together for the betterment of this institution. I also welcome our worthy chief guest, Dr. Nishthar Rana, Associate Professor, PG Department, Dr. Rita Divedi, Assistant Professor, UG Department, and Mrs. Suman Devi, Assistant Professor, UG Department. Now, I welcome all the faculty members of PG and UG Department, IQAC team, enthusiastic participants, and my dear friends. Today, we are here to celebrate Republic Day. Our constitution gives us various rights and fundamental responsibilities too. We live in a democratic country where people enjoy their fundamental rights. In society, we have different religion or many other things that separate us, but on a broader picture, we all are Indians. India is a land with a great example of unity in diversity. Since childhood, 26 January has been a memorable day for all of us. Many of us recall this festival and celebrate it by participating in various cultural programs and in other activities. The military parade that starts from Vijay Chowk and culminates at the Red Fort in the national capital, that is Delhi. The weapons and the equipment that the army shows in the parade reflects the power of our armed forces. On this day, the arm, the award, and medals of bravery are also given to the armed forces and to the civilians too. It is a day that makes us think beyond the caste, creed, religion, state, language, and we all feel the same emotion of loving our country. On this special day, all of us must pledge
to protect our nation and its compatriots. We are a family and we respect our nation and its dignity. With these words, I welcome you all once again. Happy Republic Day to everyone. Thank you, Shivali, for such a warm and kind welcome. चलो फिर से आज वो नजारा याद कर लें, शहीदों के दिल में थी जो ज्वाला उसे याद कर लें, जिसमें बहकर आजादी पहुंची थी किनारे पर, देशभक्तों के खून की वो धारा याद कर लें. With this said, let's start with the much awaited poems. Firstly, I would like to invite Mehak Malhotra. नमस्कार, मेरा नाम महक मल्होत्रा और आज मैं आपके समक्ष एक कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ. इस कविता का शीर्षक है सफल भारत की ओर. अलग अलग गलियों कूचों में लोग कौन गिनता है, साथ खड़े हो रहने वाले देश तभी बनता है. बड़ी बड़ी हम देश प्रेम की बात किए जाते हैं, वक्त पड़े तो अपनों के भी काम नहीं आते. सरहद की रखवाली को सेवा अपनी करती है, पर अंदर सभी सड़कों पर लड़की चलने से डरती है. युवा शक्ति का नारा सुनने में अक्सर आता है, सही दिशा भी किसी युवा को कोई नहीं दिखा पाता है. खेत हमारी पूंजी है और फसल हमारी गहने, क्यों किसान फिर कहीं लगे हैं चांद पाई की लेने. फल सजा है कहीं परंतु भूख नहीं लगती है, फिर क्यों जाने कुछ लोग भूख के मारे रात रात जगते हैं. क्या इतने सालों से आजाद वतन है हमारा, क्या यही भगत सिंह और महात्मा गांधी का सपना है. क्या इसीलिए आजाद गोली खुद को है मारी, क्या इसीलिए रन में कूदी वह रनी सी झलकारी. कर नहीं तो फिर किस राष्ट्र को डरने लगे हैं हम, जिस आजादी के लिए लड़े इसकी इज्जत तो करे हम. जो फूल सूख गया बिखर कर नहीं आएगा, जो समय चला गया वह वापस नहीं आएगा. देश प्रेम और राष्ट्र गान के गान भी गाओ तुम, अपने अंदर बसे भगत सिंह को जरा जगाओ तुम. मंजिल दूर नहीं राही जब कर ले अटल इरादा, अपना हाथ उठाकर खुद से करो आज तुम वादा. मेरे सामने कोई भी कुछ गलत नहीं होने दूंगा, मेरे रहते अब अन्याय नहीं होने दूंगा. मैं पहले उसका जिसकी तत्काल मदद करनी है, अपने आगे हर पीड़ित की हर पीड़ा हरनी है. शपथ ग्रहण कर आजादी का उत्सव आज मनाते हैं, देश बुलाता है आओ इसकी कुछ काम तो आते हैं. आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं. धन्यवाद. थैंक यू महक, इट वाज सच अ लवली पोएम. नाउ दीपी जम्वाल विल बी प्रेजेंटिंग. नमस्कार, गणतंत्र दिवस 2022 के शुभ अवसर पर आज मैं दीपी जम्वाल आप सबके सामने एक कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ. मेरी कविता का नाम है गणतंत्र भारत का निर्माण. कविता शुरू करने से पहले आप सभी देशवासियों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं. हम गणतंत्र भारत के निवासी, हम गणतंत्र भारत के निवासी करते अपनी मनमानी. दुनिया की कोई फिकर नहीं, संविधान है करता पहरेदारी. है इतिहास इसका बहुत पुराना, है इतिहास इसका बहुत पुराना, संघर्षों का था वो जमाना. ना थी कुछ करने की आजादी, चारों तरफ हो रही थी देश की बर्बादी. एक तरफ विदेशी हमले की मार, एक तरफ विदेशी हमले की मार, दूसरी तरफ दे रहे थे कुछ अपने ही अपनों को गात. पर आजादी के परवानों ने हार नहीं मानी थी, विदेशियों से देश को आजाद करने की जिद ठानी थी. एक के बाद एक विदेशी शासक पर गात, छोड़ दी अपनी जान की परवाह, बस आजाद होने की थी आस. 1875 की क्रांति, 1875 की क्रांति आजादी के संघर्ष की पहली कहानी थी, जो मेरठ, कानपुर, दिल्ली और अवध में लगी चिंगारी थी, जिसकी नायिका झांसी की रानी आजादी की दीवानी थी. देशभक्ति के रंग में रंगी वो एक मस्तानी थी, जिसने देश हित के लिए सभी को बलिदान करने की ठानी थी. उसकी शहादत ने हजारों देशवासियों को नींद से उठाया था, अंग्रेजी शासक के खिलाफ एक नई सेना के निर्माण को बढ़ाया था. फिर तो शुरू हो गया अंग्रेजी शासक के खिलाफ संघर्षों का सिलसिला, एक के बाद बनता गया वीरों का काफिला. सत्य, अहिंसा और सत्याग्रह को गांधी ने अपनाया था,
सत्य अहिंसा और सत्याग्रह को गांधी ने अपनाया था, दूसरी तरफ क्रांतिकारियों ने भी अपना मोर्चा लगाया था। बिस्मिल्ला, अशफाक, सुखदेव, भगत सिंह, आजाद गुरु जैसे क्रांतिकारियों से देशवासियों का परिचय कराया था, अपना सर्वस्व इन्होंने देश पर लुटाया था, तब जाकर 1947 में हमने आजादी को पाया था। एक बहुत बड़ी कीमत चुकाई है, एक बहुत बड़ी कीमत चुकाई है हमने इस आजादी की खातिर। ना जाने कितने वीरों ने जान गवाई है देश प्रेम की खातिर। निभा गए वो अपना फर्ज, निभा गए वो अपना फर्ज देकर अपनी जाने। आओ हम भी निभाएं अपना फर्ज, आजादी को पहचाने। उन्हीं की तरह देश की सरहद पर हर एक सैनिक अपना फर्ज निभाता है, कर्तव्य के रास्ते पर खुद को शहीद करता जाता है। जातिवाद, क्षेत्रवाद, आतंकवाद ये देश में फैली बुराई है। अभी समय है इस भ्रम को तोड़ जाने का, अभी समय है इस भ्रम को तोड़ जाने का। सब कुछ छोड़ भारतीय वन देश विकास के करने का। यदि फंसे रहे जातिवाद में, यदि फंसे रहे जातिवाद में तो पिछड़ कर रह जाएंगे। अभी समय है उठ जाओ, वरना हाथ मलते रह जाएंगे। वेदवाद को पीछे छोड़ सब हिंदुस्तानी बन जाओ, वेदवाद को पीछे छोड़ सब हिंदुस्तानी बन जाओ। इस गणतंत्र दिवस पर आओ मिलजुल कर झंडा लहराओ, आओ मिलजुल कर झंडा लहराओ। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद। Thank you, Deepi, for such an amazing poem. Thirdly, Parul Datta is coming with her poem. आप सभी गणमान्य व्यक्तियों और मेरे प्रिय प्रति सहभागियों को मेरा सादर प्रणाम। मैं पारुल दत्ता आज आप सबके समक्ष एक कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ, जिसका शीर्षक है आज तिरंगा फहराता है। आज तिरंगा फहराता है अपनी पूरी शान से, आज तिरंगा फहराता है अपनी पूरी शान से। हमें मिली आजादी वीर शहीदों के बलिदान से। आजादी के लिए हमारी लंबी चली लड़ाई थी, लाखों लोगों ने प्राणों से कीमत बड़ी चुकाई थी। व्यापारी बनकर आए और छल से हम पर राज किया, व्यापारी बनकर आए और छल से हम पर राज किया। हमको आपस में लड़वाने की नीति अपनाई थी। हमने अपना गौरव पाया अपने स्वाभिमान से, हमने अपना गौरव पाया अपने स्वाभिमान से। हमें मिली आजादी वीर शहीदों के बलिदान से। गांधी तिलक सुभाष जवाहर का प्यारा यह देश है, गांधी तिलक सुभाष जवाहर का प्यारा यह देश है। जियो और जीने दो का सबको देता संदेश है। प्रहरी बनकर खड़ा हिमालय जिसके उत्तर द्वार पर, हिंद महासागर दक्षिण में इसके लिए विशेष है। लगी गूंजने दसी दिशाएं वीरों के यशगान से, हमें मिली आजादी वीर शहीदों के बलिदान से। हमें हमारी मातृभूमि से इतना मिला दुलार है, उसके आंचल की छैया से छोटा ये संसार है। हम ना कभी झुके हैं ना कभी झुकेंगे, हम ना हिंसा के आगे कभी झुके हैं ना कभी झुकेंगे। सच पूछो तो पूरा विश्व हमारा ही परिवार है। विश्व शांति की चली हवाएं अपने हिंदुस्तान से, विश्व शांति की चली हवाएं अपने हिंदुस्तान से। हमें मिली आजादी वीर शहीदों के बलिदान से। भारतवासी हैं हम, भारतीय होने पर नाज है, भारतवासी हैं हम, भारतीय होने पर नाज है। ना कभी झुके थे ना कभी झुके हैं, इसीलिए हमें कहते हिंदुस्तान है, हमें कहते हिंदुस्तान है। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद। थैंक यू पारुल फॉर सच एन इनक्रेडिबल परफॉर्मेंस। मूविंग ऑन, वी हैव विशाली रानी। नमस्कार, आप सबको गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज मैं एक कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ, जिसका शीर्षक है कर चले हम फिदा। कर चले हम फिदा जानो तन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। सांस दिमती गई नव जमती गई, फिर भी बढ़ते कदम को ना रुकने दिया। कट गए सिर हमारे तो कुछ गम नहीं, सिर हिमालया का हमने झुकने ना दिया। मरते मरते रा बाकवन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। जिंदा रहने के मौसम बहुत है मगर
जान देने का रुत रोज आता नहीं, हुसन और जश्न दोनों का रुसवा करे, जो जवानी खूह में नहाती नहीं, आज धरती बनी है दुल्हन साथियों, अब तुम्हारे हवाले बतन साथियों, राह कुर्बानी की विनता हो, तुम सजाती ही रहना ने काफिले, फतेह का जश्न इस जश्न के बाद है, जिंदगी मौत से मिल रही है गले, बांध लो अपने सिर पे कफन साथियों, अब तुम्हारे हवाले बतन साथियों, खींच लो अपनी खून से जमी पे लकी, इस तरफ ना आ पाए रावण कोई, तोड़ दो हाथ अगर हाथ उठने लगे, छू ना पाए सीता का दामन कोई, राम भी तुम ही लक्ष्मण साथियों, अब तुम्हारे हवाले बतन साथियों, कर चले हम फिदा जानो तन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। धन्यवाद। Thank you, Vishali. It was really sweet. Next up, we have Dheeraj Singh Rana. Unmute yourself, Dheeraj. नमस्कार, मेरा नाम धीरज सिंह राणा है। मैं आप सबके समक्ष गणतंत्र दिवस के अवसर पर कविता प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। मेरी कविता का शीर्षक है गणतंत्र दिवस का है अवसर। गणतंत्र दिवस का है अवसर, हिस्सा लें इसमें बढ़ चढ़ कर, निकाल के अपने सारे डर, बढ़ते चल जीवन पथ पर, इस पावन दिन ये ध्यान करें, संविधान का सम्मान करें, इतने सारे अधिकार जो दे सदा समर्पित उसको प्राण दें, इतने सारे अधिकार जो दे सदा समर्पित उसको प्राण दें, लोगों के मन में ना हो भय, इसीलिए सरकार की सीमा भी तय, अधिकारों से जो वंचित हैं जा सकते हैं वो न्यायालय, चर्चा हर एक धारा पर सुबह से लेकर शाम किया, हमारे संविधान ने हर अधिकार दिया, हर व्यक्ति को अपना साकार दिया, शोषित वर्षों से था भारत, उसको एक नया आकार दिया, पुख्ता पुरखों ने ये काम किया, संविधान हमारे नाम किया, पुख्ता पुरखों ने ये काम किया, संविधान हमारे नाम किया, तिरंगे का गुणगान करें, देश की ऊंची शान करें, तिरंगे का गुणगान करें, देश की ऊंची शान करें, राष्ट्र हित में हो जो अनिवार्य, बिना कहे योगदान करें, बिना कहे योगदान करें, तिरंगे का गुणगान करें, देश की ऊंची शान करें। आप सबको गणतंत्र दिवस की अग्रिम शुभकामनाएं। धन्यवाद। थैंक यू धीरज फॉर सच अ मार्वेलस परफॉर्मेंस। द नेक्स्ट कंटेस्टेंट दैट वी हैव इज नेहा बरगोत्रा। नमस्कार, मेरा नाम नेहा बरगोत्रा है और मैं आपके सामने जो कविता लेकर आई हूँ उसका नाम है भारत के सैनिक। भारत के कण-कण में इतनी मिठास गूंजती है स्वतंत्रता सेनानियों की आवाज। जब कभी मैं खादी देखूं तो याद बापू की आती है, कितनी कठिनाइयों से मिली हमें स्वतंत्रता, यह सोच मेरी रूह कांप सी जाती है, मेरी रूह कांप सी जाती है। सियाचिन की सर्दी में भी वो खड़ा है सीना तान के, राजस्थान की लू में भी वो करता ड्यूटी शान से, बीवी बच्चों को घर रख वो करते ड्यूटी अकेले हैं, उनकी वजह से ही तो भारत में लगते मेले हैं, भारत में लगते मेले हैं। उड़ी और गलवान घाटी के वीरों को ना बिसरा देना, अमर हैं वो शहीद हमारे दुनिया को बतला देना, देश की आजादी को बढ़ा रहे हैं कैप्टन विक्रम बत्रा, तभी देश
हर खतरा हमारे देश के वीरों ने चटाई है दुश्मनों को धूल। तुम भी वीरों का सम्मान करो, इस बात को ना जाओ भूल। ना हो शहीद कोई जवान और बढ़े हमारे भारत का अंधेरा, फैले खुशियां चारों ओर, भारत माँ के जयकारे गूंजे चारों ओर। देशभक्ति को हमें है बढ़ाना, जन जन तक ये संदेश है पहुंचाना। हैप्पी पब्लिक डे। थैंक यू। Thank you, Neha, for such a magnificent performance. Now, Naman Mansotra will be presenting her poem. Good evening, everyone. I'm Naman Mansotra. The topic of my poem is Gifts of India by Sarojini Naidu and Hind Ka Saar by Kalamkar Pratik. आओ आज तुम्हें हिंद का सार बताती हूँ, इस भूगोल का वर्तमान और इतिहास सुनाती हूँ। सिंधु घाटी एक सभ्यता यहाँ बहुत पुरानी है, ऋग्वेद सनातन धर्म की एक अद्भुत सी निशानी है। गौतम बुद्ध व महावीर का काल यहाँ पर आया था, जिन्होंने कर्म और मोक्ष का द्वार हमें दिखलाया था। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई फर्क यहाँ ना छांटे थे, गुरु नानक जी ने गुरुवाणी के सार यहाँ जब बांटे थे। मुगलों के शासन में भी युद्धों की यूं मार रही, लड़े वीर शिवाजी भी तो वीर प्रताप की हुंकार रही। Is there aught you need my hands withhold, rich gifts of raiment or grain or gold? Lo, I have flung to the east and west priceless treasures torn from my breast, and yielded the sons of my stricken womb to the drumbeats of duty, the sabers of doom. इस रक्त सिंचित भूमि पर गौरव गाथा का निर्माण हुआ, जब हल्दी घाटी युद्ध और जलियांवाला हत्याकांड हुआ। कई अनगिनत वीर यहाँ जो इतिहास की गाथा गाते हैं, भारत की महिमा और गौरव के किस्से सुनाते हैं। भगत सुख और राजगुरु यहाँ वीर आजाद हुए, सावरकर और लौह पुरुष पटेल भी मां के लाल हुए। 21 सिखों की बहादुरी का भी तो डंका बोला था, जब लड़ मरे हुंकार लिए मिट्टी में लहू को घोला था, मिट्टी में लहू को घोला था। Gathered like pearls in their alien graves, silent they sleep by the Persian waves, scattered like shells on the Egyptian sands, they lie with their pale brows and brave broken hands. Can you measure the grief of the tears I weep, or compass the woe of the watch I keep, or the pride that thrills through my heart's despair, and the hope that comforts the anguish of prayer, and the far, sad, glorious vision I see, and the torn red banners of victory? आओ आज तुम्हें हिंद का सार बताती हूँ, खत्म हुआ अतीत अब भविष्य काल सुनाती हूँ। हर कलयुग के विनाश बाद एक सतयुग भी तो आएगा, हिंद होगा विशाल महासागर भी शीश झुकाएगा, महासागर भी शीश झुकाएगा। गर्व होगा मेरी मिट्टी में और कर्म भी वापस आएंगे, देशभक्ति ले दिलों में हम राष्ट्रीय गीत गुनगुनाएंगे। राष्ट्रवाद होगा धर्म यहाँ ना जात पात होगी, भाईचारा होगा दिलों में और हिम्मतें आबाद होंगी। भारत भाग्य विधाता फिर यूं कहलाएगा, हर रात के बाद एक सवेरा भी तो आएगा, एक सवेरा भी तो आएगा। When terror and tumult of hate shall cease, and the life be refashioned on anvils of peace, and you'll offer love to memorial thanks and the comrades who fought in their dauntless ranks, and you honor the deeds of the deathless sons, remember the blood of my martyred ones. Remember the blood of my martyred ones. Thank you so much. Thank you, Naman, for such a terrific performance. Now we have Sona Devi with her poem. और अधिक खूबसूरत और भी ऊंचा का नाम हो जाए, मुस्लिम कलाम हो जाए। आपको मेरी तरफ से नमस्कार, मैं सोना देवी सुनाने जा रही हूँ। कविता का शीर्षक है आओ तिरंगा फहराएं, है फहराए गणतंत्र दिवस का खुशी मनाएं, अपना 17वां गणतंत्र दिवस खुशी मनाएंगे, शहीदों को श्रद्धा सुनाएंगे। जनवरी 1950 को अपना गणतंत्र लागू हुआ था, भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने झंडा फहराया था, मुख्य अतिथि के रूप में सुकानों को भी बुलाया था, जो थे
इंडोनेशियन राष्ट्रपति भारत के भी थे हितैषी, था वो ऐतिहासिक पल हमारा जिससे गौरवान्वित था भारत सारा। विश्व के सबसे बड़े संविधान का खिताब हमने पाया था, पूरे विश्व में लोकतंत्र का डंका हमने बजाया था। इसमें बताए नियमों को अपने जीवन में था, दूसरे का आगे कदम बढ़ाए। सोना बेटा सोना सॉरी टू इंटरप्ट यू बेटा, आप अपना वीडियो ऑफ करके जरा कोशिश करें, बिकॉज आपकी आवाज क्लियर नहीं आ पा रही है। यस मैम। हाँ एक बार फिर से अपनी पोएट्री बोलिए जरा वीडियो ऑफ करके बेटा, आवाज क्लियर नहीं आ रही आपकी, कुछ कनेक्टिविटी इशू है आपका इंटरनेट का। चलिए बच्चे, यस जस्ट ट्राई टू स्पीक इफ द वॉइस इज क्लियर। और अधिक खूबसूरत और भी ऊंचा मेरे देश का नाम हो जाए, काश कि देश का हर हिंदू विवेकानंद और हर मुस्लिम कलाम हो जाए। मैं सोना देवी, अब ठीक है बेटा बोलिए। मैम आवाज आ रही है? अब बिल्कुल क्लियर आ रही है बेटा, ऐसे ही बोलिए आप। ओके मैम, मैं अभी फाइनल स्टार्ट कर रही हूँ। और अधिक खूबसूरत और भी ऊंचा मेरे देश का नाम हो जाए, काश कि देश का हर हिंदू विवेकानंद और हर मुस्लिम कलाम हो जाए। आप सबको मेरी तरफ से नमस्कार, मैं सोना देवी आज गणतंत्र दिवस के अवसर पर आपको कविता सुनाने जा रही हूँ। कविता का शीर्षक है आओ तिरंगा फहराएं। आओ तिरंगा फहराएं, आओ तिरंगा फहराएं, अपना गणतंत्र दिवस है आया, जुमे नाचें खुशी मनाएं। अपना 73वां गणतंत्र दिवस खुशी से मनाएंगे, देश पर कुर्बान हुए शहीदों पर श्रद्धा सुमन चढ़ाएंगे। 26 जनवरी 1950 को अपना गणतंत्र दिवस लागू हुआ था, भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने झंडा फहराया था, मुख्य अतिथि के रूप में सुकार्नो को बुलाया था। थे जो इंडोनेशियन राष्ट्रपति, भारत के भी थे हितैषी, था वो ऐतिहासिक पल हमारा जिससे गौरवान्वित था भारत सारा। विश्व के सबसे बड़े संविधान का खिताब हमने पाया था, पूरे विश्व में लोकतंत्र का डंका हमने बजाया था। इसमें बताए नियमों को अपने जीवन में अपनाएं, था हम एक दूसरे का हाथ आगे आगे कदम बढ़ाएं। आओ तिरंगा लहराएं, आओ तिरंगा फहराएं, अपना गणतंत्र दिवस है आया, झूमे नाचे खुशी मनाएं। 26 जनवरी को आता हमारा गणतंत्र दिवस, जिसे मिलकर मनाते हैं हम सब हर वर्ष। इस विशेष दिन भारत बना था प्रजातंत्र, इसके पहले तक लोग ना थे पूर्ण रूप से स्वतंत्र। इसके लिए किए लोगों ने अनगिनत संघर्ष, गणतंत्र प्राप्ति से लोगों को मिला नया उत्कर्ष। गणतंत्र द्वारा मिला लोगों को मतदान का अधिकार, जिससे बनी देश भर में जनता की सरकार। इसलिए दोस्तों तुम गणतंत्र का महत्व समझो, चंद पैसों की खातिर अपना मतदान ना बेचो, क्योंकि यदि ना रहेगा हमारा गणतंत्र तो हमारा भारत देश फिर से हो जाएगा परतंत्र। तो आओ सब मिलकर ले प्रतिज्ञा, मानेंगे संविधान की हर बात, ना करेंगे इसकी अवज्ञा। सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, हम बुलबुले हैं इसकी यह गुलसिता हमारा। सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, हम बुलबुले हैं इसकी यह गुलसिता हमारा। धन्यवाद, जय हिंद जय भारत। थैंक यू सोना, ऑल्दो देयर वर सम इंटरनेट ग्लिचेस बट इट वाज अ फैबुलस पोएम। प्रोसीडिंग वी हैव मीनाक्षी देवी एंड शी विल बी कमिंग अप विद हर पोएम। नमस्कार आदरणीय प्रधानाचार्य जी, शिष्यगण, निर्णायकगण एवं मेरे प्रिय सहपाठियों, जैसा कि आप सबको विदित है कि हमारे महाविद्यालय में कविता गायन प्रतियोगिता का आयोजन हो रहा है, उसी के अंतर्गत मैं मीनाक्षी देवी आपके समक्ष एक कविता लेकर उपस्थित हुई हूँ, जिसका शीर्षक है आजादी। मिली जो आजादी हमको, मिली जो आजादी हमको, बड़ी मुश्किल से पाई है। खून अपना बहाया वीरों ने, खून अपना बहाया वीरों ने, गोली सीने पे खाई है। आजादी का मतलब, आजादी का मतलब तो बस पाना नहीं होता, कहीं भी घूमना और बस जाना नहीं होता। अपने देश के लिए फर्ज, अपने देश के लिए फर्ज जन जन का होता है,
सिर्फ दाता भाव का नहीं तन मन का होता है। जो करना था कर गए, जो करना था कर गए, अपने देश के लिए सूली चढ़ गए। जो करना था कर गए, अपने देश के लिए सूली चढ़ गए। इस गुलिस्तां को खून देकर हरा भरा वो कर गए। इस गुलिस्तां को खून देकर हरा भरा वो कर गए। हमें ना तीर चलाना है, हमें ना तलवार चलानी है। हमें ना तीर चलाना है, ना तलवार चलानी है। बस कलम की धार से दुनिया कदमों में झुकानी है। बस कलम की धार से दुनिया कदमों में झुकानी है। अब बारी अपनी है, अब बारी अपनी है, ये सारी जिम्मेदारी अपनी है। अब बारी अपनी है, ये सारी जिम्मेदारी अपनी है। हम भविष्य हैं भारत का, ये फुलवारी अपनी है, ये फुलवारी अपनी है। कुरीतियों को उखाड़ना है, नफरत जड़ से मिटानी है। कुरीतियों को उखाड़ना है, नफरत जड़ से मिटानी है। इस फूट डालो की नीति की हमको बुनियाद हिलानी है। इस फूट डालो की नीति की हमको बुनियाद हिलानी है। बचाकर अपनी संस्कृति को, बचाकर अपनी संस्कृति को फिर से समृद्ध बनाना है। लगाकर पेड़ों को धरती पर, लगाकर पेड़ों को धरती पर हरियाली का आंचल ओढ़ाना है। जब वीरों की बारी थी, जब वीरों की बारी थी, वे अपना फर्ज निभा गए। अब बारी अपनी है, हमको कुछ कर दिखाना है, हमको कुछ कर दिखाना है। जय हिंद, जय भारत। Wow, that was intense. Thank you, Meenakshi. The next participant is Khushi Sharma. जहां गोली खाकर सीने पर भी, जहां गोली खाकर सीने पर भी हर जवान हंसता है। अरे तुम कहाँ तक कब्जा कर लोगे, यहाँ हर दिल में भारत बसता है। नमस्कार आदरणीय प्रधानाचार्य जी, उप प्रधानाचार्य जी, निर्णायक मंडल, शिक्षक गण एवं मेरे प्रिय सहपाठियों, मैं खुशी शर्मा आप सभी के समक्ष हमारे राष्ट्र के वीर सपूतों को समर्पित एवं देशभक्ति से ओतप्रोत एक कविता लेकर प्रस्तुत हुई हूँ, जिसका शीर्षक है नमन उनको। है नमन उनको कि जो इस देह को अमृत्व देकर इस जगत में शौर्य की जीवित कहानी हो गए हैं। है नमन उनको कि जो इस देह को अमृत्व देकर इस जगत में शौर्य की जीवित कहानी हो गए हैं। है नमन उनको जिनके सामने बोना हिमालय जो धरा पर गिर पड़े पर आसमानी हो गए हैं। है नमन उनको जिनके सामने बोना हिमालय है नमन उनको कि हमने लौटाए सिकंदर सर झुकाए मात खाए हमसे भिड़ते हैं वे जिनका मन धरा से भर गया है। नरक में तुम पूछना अपने बुजुर्गों से कभी भी उनके माथे पर हमारी ठोकरों का ही पया है। तो है नमन उनको जो इस देह को अमृत्व देकर इस जगत में शौर्य की जीवित कहानी हो गई है नमन उनको। सिंह के दांतों से गिनती सीखने वालों के आगे शीश देने की कला में क्या अजब है क्या नया है। जूझना यमराज से आदत पुरानी है हमारी उत्तरों की खोज में फिर एक नचिकेता गया है। तो है नमन उनको कि जिनको मृत्यु पाकर हुई पावन है नमन उनको कि जिनको मृत्यु पाकर हुई पावन शिखर इनके चरण छूकर और मानी हो गए है नमन उनको कि जिनके सामने बोना हिमालय है नमन उनको कि जिनके सामने बोना हिमालय जो धरा पर गिर पड़े पर आसमानी हो गए है नमन उनको कि जिनके सामने बोना
पल ये कहना चाहिए। देश से है प्यार तो हर पल ये कहना चाहिए, मैं रहूं या ना रहूं भारत ये रहना चाहिए, भारत ये रहना चाहिए। जय हिंद जय भारत, हैप्पी रिपब्लिक डे। Thank you, Khushi, for your mind-blowing performance. Now, Kanureet Kaur will be presenting. नमस्कार, मैं कनुरीत कौर आप सबके समक्ष एक स्वयं रचित कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ, जिसका शीर्षक 26 जनवरी का दिन है। अपनी कविता प्रस्तुत करने से पहले मैं इसकी पृष्ठभूमि का व्याख्यान करना चाहूंगी। तो ये बात है आजादी के दिन की घोषणा की, नहीं नहीं 1947 की आजादी नहीं बल्कि 1930 की आजादी। जी हाँ, 1930 में पहली बार आजादी का पर्व मनाया गया था। तो आइए इस कविता के माध्यम से जानें कि किस प्रकार आजादी का ये पर्व और गणतंत्रता दिवस संबंधित है और इनका क्या महत्व है। 1930 का था वो दिन, 26 जनवरी को घोषित किया था आजादी का दिन, हर कोई था इसमें जुड़ा, चाहते थे वो आजादी का पर्व मनाना, पर अंग्रेजों को तो चाहिए था एक बहाना, रोकने की अंग्रेजों ने ठानी, पर पीछे न हटे हमारे स्वतंत्रता सेनानी, बुद्धिजीवियों ने इस दिन को यादगार बनाया, 26 जनवरी को गणतंत्रता दिवस मनाया, संविधान से हमें रूबरू कराया, 73 साल पहले था संविधान बना, पर क्या है सर्वोच्च विधान में लिखा, नहीं है युवकों को पता, नहीं है हिंदी राष्ट्रभाषा, संविधान तो गाता है भाईचारे और बंधुत्व की गाथा, एक भाषा के सहारे भारत भारत ही न कहलाता, कुछ तो बात है इस संविधान में, यूं ही नहीं ये भारत के सर का ताज कहलाता। धन्यवाद। Thank you, Kanureet. The poem is written so majestically. Now, Dipali Gautam will be coming with her poem. Namaskar. आपको आज संविधान की खुशी मनाने के लिए जो एकत्रित हुए हैं वो आपको बहुत पसंद आएगी। सबसे पहले कविता शुरू करूंगी B.R. अंबेडकर द्वारा लिखित कुछ शब्दों से। संविधान की आत्मा हमारे तन की मन की आत्मा है। संविधान किसी किताबों का दस्तावेज या किसी वकील की किताब का दस्तावेज नहीं है, ये हमारी जिंदगी की आत्मा का दस्तावेज है। आजादी का सुनानी है कहानी जो दीपाली दीपाली आपका थोड़ा इंटरनेट इश्यू आ रहा है बेटे, सुनाई नहीं दे रही आवाज क्लियरली। दीपाली क्या आप थोड़ा ये या तो वीडियो बंद करके बेटा रिसाइट करो और या फिर कुछ, आपका इंटरनेट इश्यू आ रहा है बीच में, आवाज क्लियरली सुनाई नहीं दे रही है। हाँ अब बोलो बेटा। दीपाली यू आर ऑन म्यूट, जस्ट होल्ड ऑन। दीपाली यू आर म्यूट। अभी आज आजादी की गाथा सुनानी है, बलिदानों की कहानी सुनानी है, जो वीर हमारे लड़े अपनी आखिर सांस तक, उनके नाम की अमर ज्योत जलानी है, अपने संविधान की खुशी मनाने आए हैं, देशभक्ति की भावना दिलों में जगाने आए हैं, मंगल पर है भारत पहुंचा, क्या चांद सितारों की बात करें, भारत की बेटियां दुनिया में आज भी कितना राज करें, हम सब हैं भारतीय, भारत का है गर्व हमें, भारतीय हैं हम सब, खुशी मनाने आए हैं, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई
हम सब है भाई भाई, संविधान में इसकी मान्यता ये बतलाने आए हैं। कोरोना मुक्त होगा भारत ये जताने आए हैं। अंग्रेजों के छक्के छुड़ाए कोरोना को बताओ भारतीय हैं। आजाद ही रहे हैं हम, आजाद ही रहेंगे। भारतीय हैं भारतीय, दुनिया को बताने आए हैं। मैं अपने कॉन्स्टिट्यूशन यानी संविधान में कुछ लिखित बातों का आपके सामने प्रस्तुत करना चाहती हूँ, जो कहते हैं डिफरेंट फेसेस यूनाइट विद स्माइल, डिफरेंट कम्युनिटी यूनाइट विद हार्मनी, डिफरेंट स्टेट यूनाइट विद लव फॉर नेशन। जय हिंद। Thank you, Dipali, for such a splendid performance. Lastly, we have Lakshmi. नमस्कार, मेरा नाम लक्ष्मी है और मैं आपके सामने कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ। मेरी कविता का शीर्षक है मैं सरहद पर खड़ा हूँ। मैं दुश्मन से नहीं डरता, मैं भारत का जवान हूँ। मैं दुश्मन से नहीं डरता, मैं भारत का जवान हूँ। मरुस्थल की रेत हूँ, सियाचिन का आसमान हूँ। मैं दुश्मन से नहीं डरता, मैं भारत का जवान हूँ। मैं जून की तपती रेत पर लेटे, मैं जून की तपती रेत पर लेटे कहता आज सर्दी कम है। दिसंबर की ठंड पीकर कहता हूँ आज गर्मी का मौसम है। मैं नौ दिन बर्फ में दफन होकर जिंदा निकलता हूँ। अपने सीने में सांसों को टुकड़ों में भरता हूँ। मैं इन हिंद महासागर की लहरों के कपड़े बदलता हूँ। मैं इन हिंद महासागर की लहरों के कपड़े बदलता हूँ। -30 डिग्री में राइफल टांग कर टलने निकलता हूँ। आत्मजात की औकात क्या जब मैं कुदरत से नहीं डरता, मैं भारत का जवान हूँ। मैं दुश्मन से नहीं डरता। हमारी दिवाली में उजाले का ख्याल तक नहीं, हमारी होली में रिश्तों का गुलाल तक नहीं। चांद हर ईद में तन्हाई का इजाफा लाता है। मुझे राखी बांधने बस एक लिफाफा आता है। अपनी माँ के पैर छुए मुझे अरसा हो गया। मेरा बाप मेरे इंतजार में बूढ़ा हो गया। मेरी बीवी सिंदूर लगाकर भी लगती कुंवारी है। मैंने सरहद का गला घोटा, जरूरतकारी है। हाँ मैं निर्दयी हूँ। मैं अपने घर उजड़ते आंगन से नहीं डरता, मैं भारत का जवान हूँ। मैं दुश्मन से नहीं डरता, मगर डरता हूँ। हाँ मैं भी डर जाता हूँ नफरत की आग से, मजहब के चोलों से, सियासत के सांप के कातिल सपोलों से, हवा में फैली अफवाह से डरता हूँ। मुझे डर है मेरी सर जमी को मेरे अपने ही उजाड़ेंगे, खून की मोहर से अपने सर को संवारेंगे। मैं मजबूर हूँ, कमजोर हूँ, मैं उनसे लड़ नहीं सकता। मैं बस बोल सकता हूँ गूंगों की तरह बहरा। तुम्हारे कानों पर है हाथ, मगर मैं फिर भी बोलूंगा। हजारों साल की सभ्यता को गौर से देखो, सुनो सबकी, करो मन की। क्या तुम्हें भी लगता है कोई अपना पराया पैदा हुए इस देश में, बाहर से यहाँ आया। तुम्हें अगर इश्क है तो दिल से अपनाओ। कोई पूछे अगर मजहब तो हिंदुस्तान बतलाओ। कभी ना तोड़ पाएगी कोई आंधी सियासत की। जुड़ो ऐसी जड़ों से जिंदगी की चांद कहलाओ। पहाड़ वादियों मैदान साहिलों के सहरा हो गया। तीन रंगों से बना तिरंगा हमारा सुनहरा हो गया। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। Wow, thank you, Lakshmi. I'm pretty sure that most of you have got goosebumps by now. I would now request respected Principal Sir to share some words of wisdom. Thank you so much for inviting me for today's program.
I would like to thank the co-curricular committee for organizing this event on the occasion of the Republic Day. And first and foremost, my congratulations to all the participants who presented their beautiful poems and in a very melodious manner for all the students to see and witness. And it was a good gesture from all of you to show your feelings of patriotism on this occasion. It was, although we would have loved to have this program arranged in physical form and in the college so that more students could have participated with enthusiasm and you know, more participation could have been you know, come from even the other semester of students, and we could have celebrated it as the entire college. But nonetheless, it was a good activity. I'm sure that students could have enjoyed these beautiful poems because a lot of effort had gone in writing them. Some were very original and some were, you know, written in a very, very thought-provoking manner, which was indeed, I'm in fact glad to see that students had that bent of mind to develop this, you know, poem for them. And just excuse me for a minute. So, I'm hopeful that you will continue to keep on participating in these activities in future as well, because there will be many such opportunities. And I hope to see many more students coming ahead and presenting their thoughts on various occasions. And, you know, there will be many such opportunities where you will be participating in such events, whether it is you know, some debates and some quiz programs, or in fact a lot of activities have been planned in your calendar. So let's make the best use of the time that we have and the way that semester is progressing. We really don't know whether we'll come back to physical form very soon or not, but there is every chance that we will continue to have these activities online. So I'll just like to express my pleasure to all the members of the co-curricular committee who have been able to organize this program, get all the students on this platform, and thank also the HODs and the Deputy HODs for providing their valuable guidance to our team members and students to participate in this program. I wish you all the very best, and I also wish you a very happy Republic Day on behalf of the entire institute. So God bless you, and I hope you keep on participating in these events in future as well. Thank you so much. Thank you, sir. It was really motivating. Now is the time for the results of this incredible competition to be announced by Mrs. Komal Sharma, convener, co-curricular committee. So, just a few seconds, because we are just preparing the results given by the judges. We are just compiling the results. Just a moment. If any of you wants to say something, a little some poem or a song or a small phrase on Republic Day, you're welcome, students, till we compile the result. Yes? Is anybody out of you interested? I would also like to, you know, request the students that once you join, if you get disconnected, please try to rejoin again, because I've seen that we had 111 students join earlier and only. Yes, sir. So my request to all the students is that whenever an activity is there, we need to participate in complete, sense. Please do not leave between the activities thinking that it is over. Okay. So, yes, students,
all of you, like sir has said, once you get connected, and if due to any reasons you disconnect, do try to join in again in any activity which is being organized in the college. So the results are ready, and I am very happy to announce, although all the 13 participants had put in lot of efforts and they had really recited the poems well, filling all the atmosphere with the patriotic, you know, zeal, and everybody having that patriotic thoughts. But still, we had to take out the result, nominating three best out of all of you. And probably you will get lot many opportunities in future, and you can present your best in them. So I would like to start with the third. So the third rank goes to Khushi from B.Ed. First Sem. Khushi? Yes. Give a big round of applause to Khushi. Yes. And the second rank goes to Neha. Neha? Just switch on your camera, Neha. Yes. And the first is Meenakshi. Meenakshi from first semester MED Meenakshi. Thank you. And I think the new students, sir, this was the first platform they presented themselves. The first semester students have competed here in our college for the first time today. So they deserve a special congratulations. And I hope and believe they continue with the same type of zeal and participation in future. So ma'am, I'll request you to kindly do give certificates of participation and appreciation to all the students who have participated. Thank you so much. Not only just the prize winner, so everybody should be. Thank you so much, sir. To participate in future events also. Thank you so much, sir. It will be a big motivation to them. And thank you so much, sir. Preet, we can continue with the program. Okay, thank you so much, sir. It was really thrilling. Congratulations, everyone who took part in this competition. Now, I would like to invite Sandeep Kaur for the vote of thanks. Very good afternoon, everyone present here. It gives me an immense pleasure to present the formal vote of thanks to all dignitaries virtually connected in this event. I would like to express my gratitude to our Honorable Director and Principal, Dr. Adit Gupta, sir, for their motivating words and valuable presence. And also our joint director, Mrs. Rupa Gupta ma'am, for joining us and showing their precious presence in this event. Further, I would like to thank the HOD of PG and UG department, Dr. Moolraj Sharma and Dr. Ronika Sharma, for their support, which makes this event a success. Also, I would like to thank the deputy HOD of PG and UG department, Dr. Nishtha Raina and Dr. Monica Bajaj, for making their valuable presence in this event. I'm heartily thankful to the respected judges of today's competition, Dr. Nishtha Raina, Associate Professor, PG Department, and Dr. Rita Dwivedi, Assistant Professor, UG Department, and Mrs. Suman Devi, Assistant Professor, UG Department, for their honest and admirable judgment. Now I convey my gratitude to our convener of co-curricular committee, Mrs. Komal Sharma ma'am, and co-convener Ruchika Sharma ma'am, for organizing this event and for their valuable guidance. Last but not least, I would like to thank our faculty members, participants, and students of the Meyer College of Education who had performed their duties for making this event as a grand success on the occasion of Republic Day. On this occasion of Republic Day, we came forward and expressed our love towards our nation in the form of this beautiful patriotic poetry recitation competition performed by the Meyer students. Thank you all for your cooperation and participation. So now it's the time to say goodbye to all. Thank you all for joining us and have a nice Republic Day celebration. Jai Hind. Thank you, Sandeep. In the end, I would like to conclude by saying, Ye aan tiranga hai, ye shaan tiranga hai, ye armaan tiranga hai, abhimaan tiranga hai, meri jaan tiranga hai. Thank you and have a delightful day ahead. Jai Hind, Jai Bharat.
So I thank all the, I first of all, I thank Principal Sir for sparing his valuable time and gracing this occasion with his benign presence. I thank the both the HODs and the Deputy HODs, and especially the judges also for, you know, giving their valuable judgment and for sparing their time. And I also thank all the faculty members and the especially the participants who have really put in so much of effort and prepared their poems and attended the rehearsals. Thank you so much. And I also thank the students who have joined in virtually to view this program. Happy Republic Day to everyone. Thank you so much. Thank you very much, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, everyone.